मैं सऊदी अरब से दुबई तक बाई रोड आया, वहाँ से फ़्लाइट पकड़ा और सुबह 11 बजे मैं घर पहुँचा हूँ और आपके इस कार्यक्रम की अहमियत देते हुए मैं आपके पास आया हूँ। दोस्तों, सबसे पहले मैं देख रहा हूँ मोस्ट इंडिया सम्मेलन कार्यक्रम के आयोजक श्री के मोस्ट निदेशक शिक्षक श्यामलाल निषाद गुरु जी को साधु संत के भेष में बलात्कारी, नफरत पैदा करने वालों, संविधान विरोधियों से सावधान रहने की अपील करने पर उनके ऊपर एफआईआर और शिक्षक पद से निलंबित कर दिया गया। ऐसा लगता है उत्तर प्रदेश में संविधान नाम की कोई चीज़ नहीं है, जंगल राज है, जो चाहो कर लो,